क्या आपको पता है विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात वेनेजुएला में स्थित एंजल फॉल्स है? यह जलप्रपात लगभग 969 मीटर 3212 फीट की ऊंचाई से गिरता है, जिससे यह दुनिया का सबसे ऊंचा जलप्रपात बनता है। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कर्नाटक राज्य में स्थित जोग जलप्रपात जॉग फॉल्स है। यह जलप्रपात 273 मीटर 830 फीट की ऊंचाई से गिरता है। ऐसे ही अमेजिंग शॉट्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें